हेलो फ्रेंड्स, मैं कुसुम कानोड़िया एक्यूप्रेशर थेरेपिस्ट फ्रॉम कोलकाता आज आपको कफ एंड कोल्ड के बारे में बताना चाहती हूँ। अक्सर हमें सर्दी लग जाती है, हमें बार बार छींक आने लगती है, रनिंग नोज होने लगता है और खांसी आने लगती है, हेडेक होने लगता है और हमें गले में खराश होती है। तो आइए आज एक्यूप्रेशर के द्वारा हम कलर के द्वारा एवं सीट के द्वारा आज आपको इसका इलाज बताते हैं। एक्यूप्रेशर में हर एक ऑर्गन का अपना एक कलर होता है जो कि उसकी ऊर्जा को बढ़ाता एवं घटाता है और उसको करने से हमें आश्चर्यजनक रूप से बीमारी में लाभ मिलता है। तो आइए हम लेफ्ट हैंड के थंब को देखते हैं। दोस्तों, हमारे थम्स में इस तरह से एक उभरा हुआ पार्ट आपको दिखाई देगा। ये हमारे नोज को इंडिकेट करता है। हम इस उभरे हुए हिस्से पर एक ब्लैक डॉट ऊपर की ओर और एक नीचे की ओर लगाते हैं। इसी तरह हम राइट हैंड के थंब को भी एक डॉट नीचे की तरफ और एक ऊपर की तरफ लगाते हैं। अब हम एक मेथी की पट्टी इस तरह से बनाते हैं और इसे इसके ऊपर में इस तरह से लगा देते हैं। इसी तरह से दाएं हाथ के थंब पर भी इस तरह से लगा देते हैं। तो दोस्तों, इस पट्टी को लगाते ही 10 मिनट के बाद में हम देखेंगे कि हमारी छींक आना भी बंद हो जाती है और जो हमारा नाक बह रहा था वो भी बंद हो जाता है। अब हम लेफ्ट हैंड के सेकेंड जॉइंट पे, जो कि हमारे गले को कॉरेस्पॉन्ड करता है, यहाँ पर हम 2 ऑरेंज रंग की बिंदी इस तरह से लगाते हैं। अब हम अपने दोनों हाथ की स्मॉल फिंगर इसके अंतिम जोड़ पर आते हैं और एक ब्लैक कलर की लाइन लगाते हैं, एक सामने की ओर और एक पीछे की ओर। ये लाइन हमारे लंग्स को कॉरेस्पॉन्ड करती है। तो दोस्तों, इस तरह से हमने कलर थेरेपी भी की और सीट भी लगाया। अब हम ये लंग्स एरिया, जो कि मैंने आपको बताया हमारे स्मॉल फिंगर में है, इस पे एक मेथी की पट्टी इस तरह से बनाते हैं और इसको इस पे भी लगा देते हैं। मेथी की पट्टी लगाने से इस पे प्रेशर पड़ता रहता है और हमें तुरंत लाभ मिलता है। इसी तरह से हम राइट हैंड की स्मॉल फिंगर पर भी ये मेथी की पट्टी सामने और पीछे की तरफ से कवर कर देंगे। तो आप देखेंगे कि हमें तुरंत लाभ मिलेगा। तो दोस्तों, इसे आप अवश्य लगाएं और अपने दोस्तों से भी शेयर करें और हमें फीडबैक अवश्य दें। नमस्ते।